और अभी तो रुको भैया 20 का बिस्किट देना। ठीक है भैया अभी देते हैं। एक सेकेंड भैया मेरे पास 2 नोट है, कौन सा 500 का और कौन सा 20 का है? बेटा मन में लड्डू फूटा। हाँ भैया ये है 20 का नोट। ठीक है भैया, मुझे खुलने की बहुत जरूरत थी। ये रहा 500 का नोट, 20 रुपया काट के मुझे 480 रुपया वापस कर दीजिए। ये फंस गया सी है।